दक्षिण भारत की धरती पर जहाँ पहाड़ आसमान को छूते हैं और बादल जमीन को चूमते हैं, वहीं बसती है एक रहस्यमयी नीली दुनिया, नीलगिरी हिल्स यानी द ब्लू माउंटेन्स ऑफ इंडिया। यह जगह भारत के सबसे पुराने पर्वतीय क्षेत्रों में से एक है और इसकी उम्र लगभग 250 मिलियन वर्ष मानी जाती है। यहाँ की मिट्टी, यहाँ की हवा, यहाँ का हर पेड़ मानो किसी पुराने युग की कहानी कहता है। नीलगिरी नाम अपने आप में कविता है। नील यानी ब्लू और गिरी यानी माउंटेन्स। जब आप इन पहाड़ों को सूर्योदय के समय देखते हैं तो ये सचमुच नीले दिखाई देते हैं, क्योंकि इन पर उगते हैं स्ट्रोबिलैंथिस कुंथियाना, जिन्हें लोग नीला कुरिंजी कहते हैं। ये फूल हर 12 साल में एक बार खिलते हैं और जब खिलते हैं तो पूरी घाटियां नीले रंग के समंदर में बदल जाती हैं। यही वो पल होता है जब नीलगिरी सचमुच ब्लू माउंटेन्स बन जाता है। एक ऐसा दृश्य जो हर इंसान को जीवन में एक बार देखना चाहिए। नीलगिरी हिल्स भारत के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित हैं और ये पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट्स का हिस्सा है। यह पर्वतमाला 3 राज्यों तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में फैली हुई है। नीलगिरी का केंद्र बिंदु है ऊटी और इसके आसपास के इलाके जैसे कुनूर, कोटागिरी और गुडालूर इन पहाड़ों की आत्मा माने जाते हैं। इस क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी है डोड्डा बेट्टा पीक, जिसकी ऊंचाई लगभग 2637 मीटर 8650 फीट। ये चोटी इतनी ऊंची है कि साफ दिन में यहाँ से आप कोयम्बटूर और मैसूर तक देख सकते हैं। यहाँ की जलवायु पूरे साल ठंडी और नम रहती है। औसतन तापमान 5 डिग्री सी से 25 डिग्री के बीच रहता है, जो इसे एवरग्रीन हिल स्टेशन बनाता है। यहाँ की मिट्टी लैटर टाइप की है, जो चाय, कॉफ़ी और मसालों की खेती के लिए बेहद उपयुक्त मानी जाती है। नीलगिरी क्षेत्र में कई नदियाँ उत्पन्न होती हैं, जैसे भवानी नदी, काबिनी नदी और मोयार नदी, जो दक्षिण भारत की कृषि और पारिस्थितिकी को जीवित रखती हैं। इस क्षेत्र का हर इंच एक पारिस्थितिक खजाना है, जिसे प्रकृति ने बड़ी बारीकी से गढ़ा है। अगर नीलगिरी का दिल है तो वो है ऊटी उदगमंडलम, जिसे प्यार से क्वीन ऑफ हिल्स कहा जाता है। साल 1827 में ब्रिटिश अफसर जॉन सलिवन ने इस जगह को खोजा और इसे ब्रिटिश अफसरों के लिए समर रिजॉर्ट बनाया। उन्होंने यहाँ ब्रिटिश वास्तुकला से प्रेरित बंगले, चर्च और बागान बनवाए, जो आज भी वैसी ही भव्यता के साथ खड़े हैं। ऊटी लेक, जो सलिवन ने खुद बनवाया था, आज भी शहर की शान है। यह मानव निर्मित झील लगभग 5 किमी लंबी है, जहाँ पर्यटक बोटिंग का आनंद लेते हैं। सर्दियों में जब झील के ऊपर कोहरा उतरता है तो पानी और आकाश का फर्क मिट जाता है। यहाँ का गवर्नमेंट बोटेनिकल गार्डन, जो 1847 में बना था, 50 एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ 2000 से ज़्यादा पौधों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं और एक 20 मिलियन साल पुराना फॉसिल ट्री आज भी इस गार्डन में संरक्षित है। ऊटी का रोज़ गार्डन भी विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ 3000 से अधिक किस्मों के गुलाब खिलते हैं और जब ये सारे फूल हवा में मिलते हैं तो पूरा ऊटी एक सुगंधित स्वर्ग बन जाता है। ब्रिटिश राज की एक अद्भुत देन है नीलगिरी माउंटेन रेलवे, जो आज भी इतिहास को जिंदा रखे हुए है। इसकी शुरुआत 1908 में हुई थी और इसे पूरा करने में लगभग 45 साल लगे थे। इस रेलवे लाइन को बनाने के लिए पहाड़ों को काटकर 16 सुरंगें और 250 से ज़्यादा पुल बनाए गए। यह ट्रेन मेट्टुपालयम से ऊटी तक जाती है, कुल 46 किमी का सफ़र, लेकिन ये सफ़र भारत की सबसे खड़ी पटरियों में से एक पर होता है। यहाँ ट्रेन रैक एंड पिनियन सिस्टम से चलती है, जिससे ये 8% तक की चढ़ाई को आसानी से पार कर पाती है। इस ट्रेन के डिब्बे आज भी पुराने ब्रिटिश डिज़ाइन के हैं। लकड़ी के फर्श, पीतल के हैंडल और स्टीम इंजन की धीमी सीटी। जब ट्रेन कोहरे में ढकी घाटियों से गुजरती है तो यात्रियों को ऐसा लगता है जैसे वे किसी पुरानी अंग्रेजी फिल्म के दृश्य में हों। 2005 में इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया। यह ट्रेन आज भी उस युग की याद दिलाती है जब यात्रा सिर्फ मंजिल तक पहुंचना नहीं, बल्कि एक अनुभव हुआ करती थी। नीलगिरी क्षेत्र भारत के सबसे समृद्ध पारिस्थितिक क्षेत्रों में से एक है। यहाँ स्थित है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, जो यूनेस्को मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम का हिस्सा है। यह रिजर्व लगभग 5500 वर्ग किलोमीटर में फैला है और इसमें 3 राष्ट्रीय उद्यान शामिल हैं। मुडुमालाई नेशनल पार्क, तमिलनाडु वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, केरल बांदीपुर नेशनल पार्क, कर्नाटक। यहाँ लगभग 3500 से अधिक प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जिनमें 123 प्रकार के स्तनधारी, 350 से अधिक पक्षी
और 100 प्रकार के सरीसृप शामिल हैं। सबसे विशेष प्राणी है नीलगिरी तर, जो केवल इस क्षेत्र में पाया जाता है। यह दक्षिण भारत का स्टेट एनिमल ऑफ तमिलनाडु भी है। यहाँ की शोला फॉरेस्ट बेहद खास हैं। ये सदाबहार, नम और ठंडी जलवायु में पनपने वाले जंगल हैं। शोला जंगलों की घाटियों में कई दुर्लभ औषधीय पौधे मिलते हैं, जिनका इस्तेमाल सदियों से आयुर्वेदिक उपचार में होता आया है। नीलगिरी के जंगल केवल प्रकृति नहीं है, ये जीवंत कहानी है, जहाँ हर पेड़ में प्राचीन भारत की आत्मा बसती है। नीलगिरी की चाय दुनिया भर में अपनी खास खुशबू और स्वाद के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ चाय की खेती 19वीं सदी में ब्रिटिश लोगों ने शुरू की थी। यहाँ की ऊंचाई, मिट्टी और ठंडी हवा चाय के पौधों के लिए सबसे अनुकूल वातावरण बनाती है। नीलगिरी चाय की खासियत है कि ये दार्जिलिंग टी की तरह हल्की और असम टी की तरह स्ट्रॉन्ग नहीं होती, बल्कि इसमें एक बैलेंसिंग अरोमा होता है जो इसे विशिष्ट बनाता है। कुन्नूर और ऊटी में कई टी एस्टेट्स हैं, जैसे चामराज टी फैक्ट्री, हाईफील्ड टी एस्टेट और डोडाबेटा टी पार्क, जहां पर्यटक खुद पत्तियां तोड़ सकते हैं, फैक्ट्री देख सकते हैं और चाय का स्वाद ले सकते हैं। नीलगिरी की चाय केवल एक पेय नहीं, यह इन पहाड़ों की आत्मा है जो हर कप में झलकती है। नीलगिरी की सबसे अनोखी बात है यहाँ की ट्राइबल हेरिटेज। यहाँ लगभग 6 प्रमुख जनजातियाँ रहती हैं: टोडा, कोटा, इरूला, कुरुम्बा, पानिया और बाडागा। इनमें से टोडा ट्राइब सबसे पुरानी और रहस्यमयी मानी जाती है। टोडा लोग गायों को देवता मानते हैं और उनका पूरा जीवन डेयरी संस्कृति पर आधारित है। उनकी हाफ बैरल शेप्ड हट्स केवल 5 फीट ऊंची होती हैं और इनमें प्रवेश के लिए झुकना पड़ता है, जो विनम्रता का प्रतीक माना जाता है। टोडा महिलाओं की पोशाकें सफ़ेद होती हैं, जिन पर लाल और काले धागों से कढ़ाई की जाती है। यह कढ़ाई इतनी प्रसिद्ध है कि इसे आज टोडा एम्ब्रॉयडरी के नाम से जीआई टैग भी मिला है। टोडा लोग अपनी पूजा में संगीत और नृत्य का उपयोग करते हैं। वे मानते हैं कि हर गीत, हर धुन प्रकृति के साथ संवाद का माध्यम है। उनकी भाषा, रीति रिवाज और परंपराएं आज भी आधुनिकता से लगभग अछूती हैं। नीलगिरी हिल्स सिर्फ सुंदर नहीं, बल्कि रहस्यमय भी हैं। स्थानीय मान्यताओं के अनुसार इन पहाड़ों में देवताओं और प्राचीन साधुओं का वास है। कहा जाता है कि यहाँ की कई गुफाओं में अब भी योगी ध्यान करते हैं और कई जगहों से रहस्यमय रोशनी दिखती है। एक प्रचलित कथा के अनुसार कुरिंजी वैली में एक बार एक दिव्य साधु ने 12 साल तक तपस्या की थी। उसी की तपस्या से हर 12 साल में नीला कुरिंजी फूल खिलते हैं। ये फूल उस साधु की साधना का प्रतीक माने जाते हैं। कई यात्रियों का दावा है कि उन्होंने यहाँ से अजीब आवाज़ें, मंत्रोच्चारण और धुंध में चलती परछाइयाँ देखी हैं। वैज्ञानिक इसे अकूस्टिक इल्यूशन मानते हैं, लेकिन स्थानीय लोग कहते हैं ये आवाज़ें पहाड़ की आत्मा की हैं। नीलगिरी आज भारत का एक प्रमुख पर्यटन केंद्र है, जहां हर साल लाखों सैलानी आते हैं। यहाँ के अनुभव सिर्फ दर्शनीय नहीं, बल्कि आत्मिक होते हैं। आप यहाँ कर सकते हैं नीलगिरी माउंटेन रेलवे की सवारी, डोडाबेटा पीक तक ट्रेकिंग, बोटेनिकल गार्डन की सैर, कुनूर टी एस्टेट में टी टेस्टिंग, मुडुमलाई वाइल्ड लाइफ सफारी, एमरल्ड और एवलांच लेक में फोटोग्राफी। रात में जब कोहरा घाटियों को ढक लेता है और दूर कहीं झरने की आवाज़ आती है, तो ऐसा लगता है जैसे पहाड़ आपको अपनी कहानी सुना रहे हो।